दिशी दिशी कैट आ गई। वेकअप वेकअप, कैट आ गई, कैट आ गई। गुड मॉर्निंग कैट। जी बोलो, म्याओ बोलो। जी बोलो म्याओ। तुमका फोन लिया नहीं ले रही, उसको भुक्कू आ रही है, देखो। दूध लेके आओ ना, किचन से जाओ लेके आओ। अभी अभी क्या? अभी दूध लेके आ रहा हूँ। में से नहीं पूछ रही है वो, म्याओ बोलती है बेटा, और कुछ नहीं बोलती हो। देखो ये क्या है, मम्मा को मम्मा से बात कर रही है।